सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल द टेक ट्रैकर। आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज इस वीडियो में मैं एक ऐसी चीज़ का अनबॉक्सिंग लेकर आया हूँ जो कि एक यूट्यूबर के लिए बहुत ही एसेंशियल है, और वो है एक माइक। ये मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर किया है। ये है बोया की तरफ से आने वाला M1, जो कि एक बहुत ही पॉपुलर माइक है। अगर आप फ्लिपकार्ट और अमेज़ॉन में सर्च करोगे तो ये सबसे ज़्यादा बिकने वाला माइक है। मुझे ये पड़ा कुछ 719 रुपीज़ का। तो ज़्यादा लेट ना करते हुए चलिए इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ये रहा हमारा माइक। यहाँ पे हमें एक होलोग्राम मिल जाता है जिससे हमें इसका ऑथेंटिसिटी का पता चलता है। मॉडल है BY-M1। यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशंस लिखे हुए हैं, जो आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। अब इसे ओपन कर लेते हैं। ओके, अब देखते हैं हमें इसके अंदर क्या क्या मिलता है। सबसे पहले हमें एक पाउच मिलता है, ठीक है। इसमें बोया का ब्रांडिंग लिखा हुआ है। साइड में रखते हैं, देखते हैं क्या क्या मिलता है हमें। इसके अंदर हमें एक यूज़र मैनुअल मिलता है जो कि इंग्लिश और पता नहीं कौन सा चाइनीज़ में लिखा हुआ है। इसे साइड में रखते हैं। और बोया की तरफ से आने वाले 2 स्टिकर्स और ये वारंटी कार्ड। इसे भी साइड में रखते हैं, और इसके अंदर कुछ है नहीं। अब अपने आते हैं माइक पे। ये काइंड ऑफ एक लेदर पाउच में मिलता है, बट ये लेदर का नहीं है, ऊपर में रेक्सिन है। इसके अंदर हम देख लेते हैं क्या क्या मिलता है। ओपन कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे हमें मिलता है एक बैटरी, जो कि हमें अपने माइक पर लगाना पड़ेगा। उसके बाद एक क्लिप, जो अपने हम मतलब जो भी ड्रेस है, टी शर्ट वगैरह, उसके ऊपर आप इसको लगा के आपको अपना माइक लगाना है। ये रहा इसका माइक्रोफोन का पैड, और ये रहा, ये पिनी को क्या कहते हैं मैं यहाँ मेंशन कर दूँगा, ये इसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा। इसके अंदर हमें यही सब मिला। यहाँ पे ये सिलिकॉन का साइड में रखते हैं, ये बोया का कुछ एक है, और ये रहा हमारा एक्चुअल माइक। तो ये जो पोर्शन है यहाँ पे हमें इसको लगाना है। बस, तो ये लग चुका है यहाँ पे, और इसका जो केबल लेंथ है वो काफ़ी ज़्यादा है। और ये है हमारा कैमरा और स्मार्टफोन का टॉगल। अगर हम इसे कैमरा में लगाएंगे तो हमें ऑन यहाँ पे कर देना है, और अगर हम स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं तो इसे इस तरफ में करना है। अब हम इसके बैटरी को इस पर इंसर्ट कर लेते हैं। लग चुका है गाइस। अभी हमारा स्मार्टफोन मोड पे है। अब मैं इसका माइक टेस्टिंग कर रहा था। अभी जो है मैं इसको अपने फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। जो वायर्ड वाला जो ईयरफोन्स आता है उसी से मैं रिकॉर्ड कर रहा था। अब मैं इस माइक को कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ कि दोनों के बीच में साउंड का क्या डिफरेंस है। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल द टेक ट्रैकर। आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल द टेक ट्रैकर। आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, यही था इन दोनों का साउंड कंपैरिजन। तो एडिटिंग के टाइम में मैंने जैसे सुना तो उसमें मुझे तो इसका साउंड थोड़ा ज़्यादा बेटर लगा, बिकॉज इसका जो माइक था ये मतलब कॉलर पे लगा है तो इसका लाउडनेस ज़्यादा लग रहा था मुझे। बाकी आप ज़रूर बताना कि आपको कैसा इन दोनों के बीच में डिफरेंस कैसा लगा, नॉर्मल एप्पल के ईयरफोन्स से और इस माइक के थ्रू। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही था गाइस। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा एंड डू सब्सक्राइब टू द चैनल। फिर मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय एंड बी सेफ। बाय बाय।